तकरीबन 16 mm की जी। मतलब ये 16 mm होती है ठीक है। नॉर्मल इंसान की गैप में। हालांकि कुछ लोगों में 16, 17, 18, 20, 22 तक भी होती है, बट एक 16 का ये नॉर्मल बेस होता है। ठीक है। ठीक है। अब ये जो हरी वाली डिस्क है हाँ जी। टूट गई है, रैप्चर हो गई है। टूटने से ये हरी वाली डिस्क बाहर आ गई है, जी। स्पाइनल कोड को दबा दिया है, यानी स्पाइनल कोड इस हिस्से को। स्पाइनल कोड को दबाने से स्पाइनल कोड का रास्ता कम हो गया है, मतलब ये 16 था, 16 से घट के 11 रह गया, 11 रह गए। 4 mm कम हो गया। हाँ जी। अब ये नाली है, मतलब ट्यूब है जिसमें से सारी नसें जाती हैं, लात को जाती हाँ हैं, जी। जांघ को जाती हैं, जननांगों को जाती हैं, कूल्हे के पीछे जाती हैं, तो सारी नसें इसमें से जाती हैं। हाँ जी। अब चूंकि सारी की सारी नस दब गई हाँ जी। तो दर्द होगा। और इसने क्या किया है, ये सेंटर से होके थोड़ी सी राइट में भी आई है, मतलब इस तरफ आई है, राइट की तरफ। हाँ जी। अब राइट की तरफ आई है तो राइट को नस जाती है। ये लेग किसमें जाएगी, लेग में, तो नस यहां से दबी है, दर्द होगा पूरी टांग में, पूरी टांग में दर्द होगा। तो ये पूरा कनेक्टेड है सारा। हाँ जी। यहाँ से तो इससे एक बात तो समझ में आ गई, ट्रीटमेंट कहाँ देना है, टांग में देना है, यहाँ देना है आपको, ट्रीटमेंट तो ये यहाँ देना है। तो ये तो सिम्टम है, सिम्टम पे कुछ काम नहीं करना, मतलब ये तो आपका भुगत रहा है पाँव। मेन प्रॉब्लम कहाँ है, स्पाइनल कॉर्ड में। अब स्पाइनल कॉर्ड की डिस्क कैसे ठीक होगी, या तो ये डिस्क जो हरे वाली डिस्क है, हाँ जी। या तो सूख जाए धीरे धीरे करके, हाँ जी। इस तरीके से, जी सर। एक नंबर बात है, हाँ जी। ताकि नस का रास्ता साफ हो जाए, आप हो जाए। टांग के अंदर नसों का रास्ता जाना स्टार्ट कर दे। जी। ऐसा होने का, सूखने का चांसेस जो हम कर रहे हैं, हाँ जी। ऐसा होने का चांसेस होने वाला है 92%। यानी 92% जो हम करेंगे ना, ये नस का रास्ता खुल जाएगा। जी सर। अगर ये डिस्क थोड़ी गाढ़ी हो चुकी होती है, चिपक चुकी होती है, हाँ जी। या आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी नहीं होगी, जी। तो सर्जन को ये हटानी पड़ती है डिस्क काट के यहाँ से। जी। वो यहाँ से एक होल बनाएगा, होल बना के दूरबीन से खींच लेगा बाहर। जी। ठीक है। लेकिन आपकी ऐसी नौबत आने नहीं देंगे, क्योंकि स्पाइनल कनाल का डायमीटर इतना सिकुड़ा नहीं है। जी। तो मुझे उम्मीद है ये 92% की बजाय मुझे उम्मीद है आपको ठीक करने की 99%। तो 99% चांसेस आप ठीक हो जाओगे। ठीक है। जो ये गैप दिख रहा है सफेद वाला, हाँ जी। ये स्पाइनल कनाल है। जी सर। कितने mm की होती है ये 16 की। अब ये डिस्क जो दिख रही है काली हो गई है। हाँ जी। नॉर्मल डिस्क होती ग्रे कलर की, सफेद ग्रे कलर की, दिख रहा है सफेद ग्रे है, नॉर्मल है, सफेद ग्रे है, नॉर्मल है, सफेद ग्रे है, नॉर्मल है, सफेद ग्रे है, नॉर्मल है। लेकिन एक तो ये काली हो गई हाँ जी। और एक ये काली हो गई। इसको बोलते हैं डेसिकेटेड हो जाना, मतलब इसका पानी लीक कर गया है। जो हरे वाला नहीं बात कर रहे थे हम लोग, ये पानी निकल के बाहर आ गया है। अब चूंकि इसकी चौड़ाई देखो घट गई है, हाँ जी। अब ये घट के कितनी रह गई है, ये रह गई 11। 11। अब ये देखो, अब जैसे हमने जो वो स्लाइड थी दिखाई थी मैंने, जिससे पहले वाली स्लाइड, एक गाजर को समझो, पहले हमने गाजर को देख लिया सीधा। हाँ जी। अब गाजर के अंदर क्या डिफेक्ट है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमने गाजर की टुकड़े काटने पड़े, छीलना पड़ेगा। तो हम गाजर को छील के अब आगे अंदर, हाँ जी। ये एक्सियल स्लाइड है। अब देखो इसमें ये सफेद पट्टी दिख रही है, हाँ जी। नॉर्मल है ये पूरी स्पाइनल कनाल, हाँ जी। सफेद दिख रहा है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ देखोगे ना तो ये आपका काला सा निकला दिखाई देगा, और ये सफेद पट्टी को दबा दिया। ये ब्रॉड बेस्ड डिस्क है। ब्रॉड बेस्ड का मतलब होता है कि थोड़ा ज़्यादा टुकड़ा निकला है, एरिया ज़्यादा कवर कर दिया इसने। ठीक है। ये भी ब्रॉड बेस्ड है, ब्रॉड बेस्ड राइट सेंट्रल है, ब्रॉड बेस्ड राइट सेंट्रल है, मतलब पूरा राइट वाला दबा हुआ है। L5S1 थोड़ा दबा हुआ है लेकिन ठीक है, बट मेन L4 L5 यानी इसमें दिक्कत है, L4 L5। अब ये जो शरीर जो है वो टेढ़ा हो गया है। टेढ़ा होने का कारण क्या है, क्योंकि एक तरफ दबाव डल रहा है, एक तरफ दबाव नहीं डल रहा। हाँ जी। नस कौन सी दबी है, राइट साइड की। तो बॉडी क्या करेगी, दिमाग क्या करेगा, राइट साइड को बचाने के लिए सारा लोड शिफ्ट कहाँ कर देगा, लेफ्ट साइड पे। इसको बोलते हैं पल्विक शिफ्ट हो जाना, पल्विक शिफ्ट हो गया। इसलिए स्पाइनल कोड का जो एरिया है ना, इसमें देखेंगे तो टेढ़ा बना गया इसमें।
यहाँ से पूरी कमर जो है वो तिरछी हो गई है, मतलब बॉडी इस पे दर्द है ना, दवा डाल नहीं रही है, तो बॉडी ने क्या करा है, धीरे धीरे करके ऐसे कर दिया, स्पैज़म आ गए। स्पैज़म का फायदा क्या होता है कि आपको दर्द कम महसूस होगा दिमाग में, लेकिन इसका नुकसान क्या है कि अगर ये यहीं रहा तो ये सारी मसल, सारा स्ट्रक्चर यहीं पे अडेप्ट कर जाएगा। इससे फ्यूचर में दोबारा आने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे, तो अपने को इसको जल्दी से जल्दी खत्म करना पड़ेगा। ठीक है, रीजन क्या हुआ है, अभी डिस्क जैसे इसमें एग्जांपल ये निकली है राइट साइड में, ये जो सफेद में से बाहर निकली काल लाल लाल डिस्क दिख रहा होगा। अब ये लाल डिस्क निकल के इस सफेद इस पे आ गई, पीली नस पे दबा दी है। अब ये नस दब गई, अब तो बॉडी क्या करेगी, इस नस को बचाने के लिए क्या कर देगी, बॉडी टेढ़ा कर देगी। तो टेढ़ापन आ गया, टेढ़ापन आ गया तो पाँव छोटा हो जाएगा, ये वाला पाँव छोटा हो जाएगा, लेकिन दर्द आएगा इस खुले में, यहाँ खुले में आ रहा है ना दर्द। अब देखो इसमें पाँव में फर्क, मतलब पकड़ने की जरूरत नहीं है, ऊपर नीचे हो गया, दिख रहा है। अब राइट पाँव उठाना, राइट पाँव पर उठाओ, राइट पाँव जिसमें दर्द, हाँ जिसमें दर्द है, उठाओ जरा पाँव, उठाओ उठाओ। इसको SLR बोलते हैं, SLR हाईली पॉजिटिव है। ठीक है, अगर मैं पंजा ऐसे करूंगा तो पूरा कमर खींचेगा, खींच रहा है कमर पूरा, क्योंकि कनेक्टेड है सारा, इससे ज्यादा ऊपर नहीं उठेगा। अगर इससे ऊपर मैंने उठा रहा हूं मैं तो पूरी कमर घूम जाएगी एक तरफ। साथ के साथ में अगर मैं नॉन अफेक्टेड उठाऊंगा, मतलब जिसमें दर्द नहीं है, अगर मैं इसको उठाऊंगा ना तो दर्द इसमें नहीं होगा, दर्द उसमें होगा। सही है, इसमें ही हो रहा है, दर्द उसमें जाएगा, इसमें नहीं आएगा। थोड़ा ऊपर आना है, हल्का सा ऊपर आना है, ऊपर आना है, बस। जैसे ही मैं खींचूंगा, ढीला छोड़ो, एक झटका आएगा कमर में, आया? वहीं पे आया ना? बिल्कुल ढीला छोड़ो, छोड़ो छोड़ो, बस। ढीला छोड़ो, बिल्कुल ढीला, रिलैक्स। उठाओ जरा पाँव, पाँव उठाओ, पाँव उठाओ, बस। रिलैक्स करो और रिलैक्स। सांस लो, छोड़ना है, फिर से छोड़ना है, एक और छोड़ो, बिल्कुल सीधा करो, बिल्कुल सीधा, और सीधा करो, बिल्कुल ढीला, और ढीला, रिलैक्स, सांस बाहर, ढीला, और ढीला करिए, थोड़ा ढीला चाहिए, और नीचे, और नीचे करिए ढीला, और ढीला, बहुत बढ़िया, थोड़ा और नीचे, बस। सांस ले लो जरा, छोड़ो, एक और, छोड़ो,
मेरा हाथ दबा दो अंदर पूरी ताकत से, जोर लगा और जोर लगा। एक सेटिंग और करूंगा क्योंकि समस्या गंभीर है, एक बार में नहीं जाने वाली है, ज़्यादा दिक्कत है। 4 दिन के बाद एक और करूँगा, ठीक हो जाएगा। 4 दिनों बाद आना पड़ना। हाँ 4 दिन के बाद करूँगा, एक सेटिंग और ठीक हो जाएगा, ठीक है। साथ के साथ एक बेल्ट बता रहा हूँ मैं जो आपने लगानी है, और 1 महीना थोड़ा कस के बांध के रखना, ठीक है। अब सबसे ज़रूरी चीज़ है ये बेल्ट लगा के रखना, हटाना नहीं। 2 हफ्ते लगातार, ठीक है। ये क्या करेगी, पूरी कमर को मजबूत करेगी, झटके से बचाएगी, और जो सेटिंग मैंने करी वो बरकरार रखेगी, ठीक है। रात को भी लगा के रखना। ना रात को हटाना है, खाना खाने में हटाना है और सोने में हटा देना है, झटके से बचा देगी और ये पूरी स्ट्रॉन्ग मजबूती देगी आपको, अंदर के स्ट्रक्चर को नहीं हिलने देगी, ठीक है। बांध के रखना है इसको। व्यूअर अगर आप भी लेना चाहते हैं तो साइसन कंपनी की बेल्ट है ये, लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आपका भी दर्द है इसको ट्राई करिए मेरे पास आने से पहले। अगर आपको मेरी अपॉइंटमेंट 3-4 महीने के बाद या बहुत लेट मिल रही है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि हमारे पास 5 कायरोप्रैक्टर और हैं, आप उनकी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, जिनकी एक्सपर्टीज और क्वालिफिकेशन मेरे बराबर ही है और जो मेरे साथ 7 से 8 सालों से काम करते आ रहे हैं। मैं ये सलाह आपको इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता है सेल डैमेज बढ़ता रहता है और दर्द लाइलाज बनने लगता है। साथ के साथ आपने देखा होगा कि ये दर्द एक जॉइंट से होता हुआ दूसरे जॉइंट में भी पहुंच जाता है। तो बीमारी को जड़ से खत्म करने की कुंजी है समय पे इलाज करवाना।